हेलो फ्रेंड्स, अप्रैल 360 इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। और आज आपके सामने फिर एक बार हम लेकर आए हैं आप ही का बहुत ही जाना पहचाना सेट, जो कि यामाहा का एक स्टेरियो डबल कैसेट डेक है, जिसका मॉडल नंबर है KXW321। और इसकी जो फिज़िकल कंडीशन अच्छी है। फ्रंट पैनल की कंडीशन तो खास करके बहुत अच्छी है। तो फ्रेंड्स, इसका फंक्शन से भी आप वाकिफ़ ही होंगे। ये इसका स्टैंड बाई पावर होता है और रिवर्स प्लेबैक का मोड यहाँ पे आपको दिया गया है, आप देख सकते होंगे। डॉल्बी नॉइस रिडक्शन B और C दोनों दिया गया है। एजेक्ट है, सर्च है, स्टॉप है, रिवाइंड है, फॉरवर्ड है, प्ले है, स्टॉप है, नॉर्मल स्पीड डबिंग, हाई स्पीड डबिंग है, म्यूट सर्च है, रिवाइंड है, फॉरवर्ड है, प्ले है, स्टॉप है, रिकॉर्ड और पॉज बटन ये है। एजेक्ट है, यहाँ पे काउंटर रिसेट आपको मिल जाएगा। डायरेक्शन चेंज करने के लिए ऑटो रिवर्स का आपको मिल जाएगा। यहाँ पे इधर भी आपको डायरेक्शन चेंज करने का मिल जाएगा ऑटो रिवर्स के लिए। और ये आपका रिसेट स्विच है, यहाँ पे आपको रिकॉर्डिंग का लेवल को एडजस्ट कर सकते हैं। और बाकी यहाँ पे आपको फ़ोन्स का ऑप्शन मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, करते हैं सेट को ऑन। तो ऑन करने के बाद ये डिस्प्ले आपको दिख रहा होगा और देख लेते हैं कैसेट इसके अंदर में लगी हुई होगी। तो फ्रेंड्स, पहले इसको थोड़ा सा रिवाइंड करके देखते हैं। रिवाइंड हो रही है, फॉरवर्ड करते हैं, फॉरवर्ड भी हो रही है, प्ले करते हैं फ्रेंड्स। वो तो होठों से कुछ भी कहती नहीं, उसकी आंखों में एक कहानी है। उस कहानी में नाम है मेरा, मुझ पे कुदरती मेहरबान। डायरेक्शन स्टॉप करते हैं फ्रेंड्स। इसी कैसेट को मैं दोबारा एक बार इस साइड में भी प्ले करके देख लेता हूँ। प्ले करते हैं, पहले फॉरवर्ड करते हैं, थोड़ा फॉरवर्ड हो रहा है, स्टॉप करते हैं, रिवाइंड, रिवाइंड हो रहा है, प्ले करते हैं। मुझ पे कुदरती मेहरबानी है, मुझ पे कुदरती की। डायरेक्शन चेंज करते हैं, अब तेरे जीलेंगे हम। स्टॉप करते हैं फ्रेंड्स। डायरेक्शन इसका दोबारा मैं चेंज करके रखता हूँ, इधर का भी एजेक्ट करते हैं और इसको प्लेबैक करते हैं, दोबारा देखते हैं। अब ये एक ब्लैंक कैसेट तो कहेंगे नहीं, क्योंकि इसमें कई बार मैंने रिकॉर्डिंग कर चुका हूँ इसमें। तो और एक बार इसमें रिकॉर्डिंग करके भी एक बार देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो हाई स्पीड से ही करते हैं। रिवाइंड करते हैं, प्ले करते हैं। तो फ्रेंड्स, रिकॉर्डिंग भी कर रही है, अच्छी ही कर रही है। और इसको बंद कर लेते हैं, एक बार बैक साइड की कंडीशन भी आप लोगों को दिखा देते हैं फ्रेंड्स। तो ये है फ्रेंड्स इसकी बैक साइड की भी कंडीशन फ्रेंड्स। थोड़ा सा आप लोगों को धुंधला लग रहा होगा कैमरा की वजह से, और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को इसको ठीक से दिखा सकूँ। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि बहुत अच्छी है बैक साइड, लेकिन हाँ, ठीक ठाक है। कोई ऐसा कुछ मार्किंग नहीं है, कुछ ये नहीं है। यहाँ पे आपको लाइन इन और लाइन आउट का फैसिलिटी मिल जाता है। वहाँ पे आपको पावर जैक है। तो ऐसा नहीं है कि इसमें जो है एकदम से ऑड है, ऐसा नहीं है। अच्छी ही है, ठीक ठाक है इसका बैक साइड की कंडीशन फ्रेंड्स। और टॉप पैनल की कंडीशन बहुत अच्छी है इसकी। तो कुल मिला के सेट अच्छी है। जो भी फ्रेंड्स इसको लेना चाहते हैं बिल्कुल ले सकते हैं। इसकी प्राइस आपको टाइटल में मिल जाएगी।
Okay, thank you friends, thank you for watching the video.